हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, खुशी से होंगे। दोस्तों आज एक अच्छा टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ जो स्पेशली मेरा बेटे के लिए मैं यूज़ करती हूँ। ये कफ खांसी और जुकाम हो जाने के बाद हमें ये यूज़ करती हूँ। कभी भी छोटे बच्चे के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करती हूँ और बड़े आदमी को भी यूज़ कर सकते। तो वीडियो के आगे बढ़ने से पहले अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का घंटा दबा दीजिए, क्योंकि इसी तरह से अच्छा और फ़ायदा देने वाले वीडियो आते रहेंगे जो आप लोगों का थोड़ा बहुत काम में आएगा। तो चले दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये है तुलसी का पत्ता। ये इंडिया में हर घर में है, हर हिंदू घर में है, मुस्लिम घर में नहीं है, मगर मैं बोलती हूँ हर घर में रखना चाहिए। इसका फ़ायदा बहुत है। और यह है सदक का पत्ता, इसको अजवान का पत्ता भी बोलता है। ये भी मिलेगा कहाँ भी रास्ता में, कहाँ भी झाड़ रहता है इसका। अगर अच्छा से देख लीजिए ये पत्ता कैसा है, ये ऐसा आता है और इसका जो खुशबू है थोड़ा अजवान रहता है। देखिए वो वैसे ही है, उसका खुशबू है। तो इसका नाम अजवान का पत्ता और सदक का पत्ता भी इसे बोलता है। तो ये पत्ता 2 ले लीजिए, ये खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये पत्ता 2 ले लीजिए। ये छोटा बच्चा के लिए बना रही हूँ, तो मैंने इसीलिए एक स्पून रस निकालना है, तो इसलिए मैंने 2 पत्ता लिया है और तुलसी का पत्ता थोड़ा ज़्यादा लिया है। और लिया है ये देखिए ये काली मिर्च। ये काली मिर्ची आपको तो मालूम है, इसका भी फ़ायदा बहुत है। हम लोग कभी में तरकारी में डालते रहते हूँ, मगर इसका कफ जुकाम में इसका फ़ायदा बहुत है। तो इसको क्या करना है, पहले इसको थोड़ा भून लेना है। इसका जो कच्चापन रहता वो चले जाता और थोड़ा 1-2 मिनट के लिए गरम तवा में रख दीजिए, तो ये थोड़ा भून जाएगा। तो ज़्यादा नहीं भूनने का है। देखिए मैं कहने भूना है, थोड़ा काला आ गया है, ऐसा ही भी तो ये काला ही है। तो ये ले लीजिए, ये ज़्यादा नहीं, ओनली एक छोटा बच्चा के लिए आप एक ही यूज़ करोगे। तो ये तीनों और इसका साथ हम मिलाना है डाबर हनी। कोई भी हनी आप यूज़ कर सकते। मैंने लिया है डाबर हनी। हनी भी हम लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो मैंने इसको थोड़ा पेस्ट बना के इसके अंदर रख देती हूँ और जब यूज़ करना है तब थोड़ा एक्सपीरियंस में डालती हूँ। तो मैं ये सभी मिला लेना है और एक रस निकाल लेना है। देखिए मैंने इसको ग्लास लिया है, इसका अंदर ये 2 पत्ता डाल रही हूँ और ये सभी पत्ता तुलसी का सब पत्ता डाल रही हूँ और एक काली मिर्ची डाल रही हूँ। इसका रस निकालने बाद हनी डालना है, इसका रस निकालना है। हमारा चैनल में इसी तरह का और अलग टॉपिक का हर वीडियो है जो आप लोग का थोड़ा बहुत मदद होगा, काम पे आएगा। तो प्लीज़ चैनल में विज़िट करिए। और हमारा और भी 2 चैनल है जिसका लिंक हम वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो उसमें भी जाके आप देख सकते हैं। थोड़ा बहुत हम गरीबों का भी मदद हो जाएगा। तो जैसे कि हमारा बेटे के काल से बहुत जोखम है, इसलिए मैं उसके लिए बना रही हूँ। तो मैंने सोचा क्योंकि आप लोगों को क्यों ना बोल दिया जाए, जो आप लोग का थोड़ा अगर पता नहीं है तो आप लोग का थोड़ा बहुत मदद हो जाएगा। देखिए उसका खांसी का आवाज़ भी आ रहा है। तो अब मैं ये 1 स्पून हुआ है, उसमें मैं 1 स्पून का करीब ये हनी मिलाऊंगी। ये हनी मिलाए तो थोड़ा मीठापन भी आ जाएगा। ये कड़वा रहता है तो मीठापन में इसको खाने में भी तकलीफ़ कम होगा, नहीं तो छोटा बच्चा पी नहीं सकता। और इसका फ़ायदा भी है। डाल दिया है, अब इसको अच्छा से मिला लेना है। अब देखिए ये मिल गया है सबका साथ, तो अब उसको पिलाना है। ये भी बड़ा मुश्किल का काम है, फिर भी पिलाती हूँ। अब देख लीजिए बेटा यही तो गुड बॉय। यस होगा डन।
आपने दवा पी लिया बेटा? वही दो दवा पी लिया। हाँ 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 हाँ, गुड गुड बॉय, गुड बॉय। हो गया हो गया हो गया हो गया। तो इसी तरह से पिला देना है। तो उम्मीद करती 3-4 दिन में इनको ये जुकाम कम हो जाएगा। उसके बाद डॉक्टर के पास भी जाना चाहिए। तो मिलती हूँ मेरा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय करो बाय करो बाय करो। बाय बाय, टाटा टाटा। टाटा।